امیر نے فرمایا تعجبونا من هذا، تمہیں حیرت ہو رہی اس پر؟ اللہ نے میرے صحابی حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک صحابی انصاری صحابی غزوہ خندق میں شہید ہو گئے تھے، جن کی جنازے کی نماز میں 70,000 فرشتے آسمان سے آئے تھے زمین پر، وہ صحابی نبی اللہ نے جنت میں سعد بن معاذ کو جو ریشمی رومال دیا نا، وہ رومال اس ریشم سے زیادہ نرم ہے، تم کیا اس میں حیرت کر رہے ہو؟ جوڑا پایا پھر قرآن کہہ گا یا رب ارضا عنہ، اس سے راضی ہو جا، خوش ہو جا، ناراض مت ہونا، میں اس سے راضی، یا اللہ جب راضی تو کچھ دے پھر، اب تک جو دیا تو نے وہ میری سفارش بھی دیا، تیرا قرآن یاد کیا، تیرا کلام یاد کیا، پڑھا اس کو، تو بھی کچھ دے، اب بس لگا حافظ صاحب کو، حافظ صاحب آؤ، اللہ فرمائش کرے گا اس حافظ قرآن سے کہ تم قرآن کی تلاوت کرو، اب تمہاری مرضی ہے، ایک آیت سنو، دو سنو، ہزار سنو، 1200 سنو، پورا قرآن سنو، میں سننے کو تیار ہوں، میں یہ دنیا کے ترائی پڑھنے والا طرح نہیں ہوں کہ جہاں حافظ صاحب نے سوا کا ڈیڑھ بارہ پڑھ لیا تو بس گھنٹے پڑھ لیے، حافظ یہ کیا کیا آپ نے آج لمبی کر دی نماز، ہمیں تھکا دیا، ہمارے گھنٹے درد کر رہے ہیں، نہیں سنو، تو پڑھتا جا اور میں سنوں، اور سنیں، حدیث یہ بتاتی ہے کہ حافظ قرآن جو دنیا میں تلاوت کرتا ہے قرآن کی تراویح میں، اللہ بھی اس کی تراویح کی تلاوت کو کان لا کے سنتا ہے اور اس تلاوت کو یاد رکھے گا، اور حشر میں قیامت میں جنت میں کھڑا کر کے کہے گا جیسے دنیا میں تو ٹھہر ٹھہر کے اطمینان سے قرض سے تجویز سے پڑھتا ویسے پڑھتا جا اور جنت کا ایک ایک درجہ چڑھتا جا، میری جنت اس کا ایک فلیٹ آسمان زمین کی لمبائی چوڑائی کے برابر ہے، اب لیتا جا، ایک ایک آیت پڑھتا جا، ایک چابی لیتا جا، تیری آخری منزل وہاں ہوگی جہاں تیری آخری آیت ختم ہوگی، یہ ہے خیر جکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھے جا سکا ہے، ہمارے بہت سے بھائی بہنیں کہتی ہیں کہتے ہیں میاں مولانا یہ تو آخرت ملے گا نا، دنیا میں کیا ملے گا، احمد مسجد کی مان مل گئی اس کو 12,000 تنخواہ 14,000 تنخواہ، یہ استاد لگے نہیں نہیں، یہ تو امت کی کمزوری کو تائی ہے، یہ ہماری کمزوری ہے، جب نبی نے کہا کہ قرآن پڑھنے پڑھانے والا یاد کرنے والا بہتر ہے تو ہمارا فرض تھا نا کہ ہم اسے بہتر رکھتے، جاؤ سعودی عرب جاؤ، سعودیہ، اللہ اکبر، صرف پیش امام، صرف پیش امام 5 وقت کی نماز پڑھاتا ہے، اس میں بھی بانڈ نہیں ہو، کہتا جی آپ اگر کہیں کاروبار کر رہے ہیں، مصروف ہیں، اور نوکری کر رہے ہیں تو اپنے نائب امام رکھ لیں، ہمارے عربی کیا کہتے ہیں، سعودی کیا کرتے ہیں، گورنمنٹ کی تنخواہ ہے، اس وقت میں 1995 میں گیا تھا عمرہ کرنے، ایک مسجد کا امام تھا، نوجوان تھا، 10,000 ریال تنخواہ دی تھی، گورنمنٹ نے اس کو مکان دیا تھا، گاڑی دی تھی، اور 10,000 ریال اس کا ریال تھا تقریباً 8 روپے کا، اب 30 روپے کا، اور اس کے علاوہ اب وہ 10,000 ریال کو 8 سے ضرب دے لیں آپ کتنے بجے 80,000، اس نے 2,000 روپے، اچھا ایک مکان اس کو ملتا تھا، ایک مکان نائب امام کو، اب نائب امام نے کہ پاکستانی پکڑا انہوں نے، بھائی 2,000 ریال تو لے لے اور یہ مکان لے لے، امام کو جب میں نہیں آؤں تو نماز پڑھنا، اب وہ امام صاحب ایک کالج میں لیکچرار تھے، 10,000 ریال وہاں ملتے تھے ان کو،
اگر یہاں ملتے تھے بیتن مکان گاڑی یہ خیر، اگر ہم نے اس کو سمجھا ہوتا نا حدیث کو تو واللہ پاکستان کی یہ حالت نہ ہوتی جو اس وقت حالت ہو رہی ہے نا. اس اسمبلی میں چور بیٹھے ہوئے نا، اس اسمبلی میں چور شرابی ڈاکو بدماش قاتل زانی بیٹھے ہیں. اسکولوں میں کالجوں میں یونیورسٹیوں میں کون ہے، کیسے لوگ ہیں، نشے بکھ رہے ہیں وہاں پر. اگر یہ حدیث سامنے ہوتی تو اشتہار چھپتا کراچی یونیورسٹی کی وائس چانسلر کی سیٹ خالی ہے، اس کی تعلیمی قابلیت یہی ہونی چاہیے اور ترجیحی بنیاد پر حافظ قرآن کو ترجیح دی جائے گی. اگر یہ قانون بن جاتا آپ دیکھتے ہمارے مدرسے میں جگہ نہیں ملتی. 80 سال کے بوڑھے بھی نا، میں نے پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے، درخواست دی ہوئی لیکچرار کے لیے، لیکن وہاں ترجیح مل رہی ہے حافظ قرآن کو تو میں بھی حفظ کرتا ہوں، داخلہ دیں مجھے. ابھی آپ یقین مانیں پاکستان میں اگر یہ بنے قانون، یعنی عدالتوں میں جج حضرات وکیل حضرات ان کا عربی جاننا ضروری ہے، کیونکہ ہر طرح کے مقدمے آتے ہیں نا، اور مقدمات میں قرآن دین سے فیصلہ کر رہے ہیں، قرآن دین عربی میں، جب عربی نہیں تو کیا سمجھے گا. اگر یہ اعلان کر دیں نا تو عربی جتنے مدارس ہیں نا یہاں کو جگہ نہیں ملے گی. مجھے داخلہ تو داخلہ فیس لو، میڈی سے بڑی میں عربی سکھاؤ. ہم نے ناقد نہیں کی اس کی، نبی تو کہہ گئے تھے اور نبی نے عمل کیا اس پر. بخاری مسلم حدیث ہے، نبی السلام نے ایک لشکر تیار کیا جہاد پر جانے کے لیے، اب اس کا امیر کمانڈر بنانا تھا، تو وہ آپ نے خود انٹرویو کیا سب سے، کس کو بنائے، اچھا جی یا فلان ما معک من القرآن، یہ انٹرویو ہے، آپ کو قرآن کتنا یاد ہے، قرآن پڑھنا نہیں پڑھنا آتا ہے، یاد کتنا. کسی نے کہا جی مجھے اتنی صورتیں یاد ہیں، اتنی صورتیں، 2 صورتیں، 4 صورتیں، 6 صورتیں، ہر ایک نے اپنا اپنا. ایک نوجوان تھا 16-18 سال کا، 9 عمر لڑکا، اور اس کا خاندان بھی معمولی خاندان کا، غریب خاندان. یا رسول اللہ میں یہ سورت کذا بکذا، مجھے فلاں فلاں سورت یاد ہے، وہ میں یہ سورت البقرہ، مجھے سورہ بقرہ بھی یاد ہے. سورہ بقرہ 2.5 بار مشتمل ہے. اور یہ سمجھیں صحابہ کا اللہ اکبر، میں نے پہلے کہا تھا شروع میں کہا تھا، قرآن کا یاد کرنا قرآن پڑھنے والے کو عالم بناتا ہے، یہ اہل علم کے سینے میں محفوظ ہوتا ہے. تو ہمارے تو بچہ ماشاء اللہ 2.5 سال میں 3 سال میں حافظ بن جاتا ہے، کیونکہ ہم صرف حفظ کراتے ہیں، باقی تعلیم نہیں دیتے اس کو. نبی کے طرح یہ نہیں تھا، نبی علیہ السلام ایک آیت پڑھائی، ترجمہ کیا، تصدیق کی، اس میں جو مسئلہ بیان ہوا ہے اس پہ عمل کرنا اور کل آ کے مجھے رپورٹ دینا کتنا عمل کیا تم نے. تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 12 سال میں سورہ بقرہ یاد کی تھی، 12 سال میں، 12 سال میں، کیونکہ یاد بھی کی اور اللہ اکبر، اللہ کا توفیق دیں آپ کو، ابھی گھر جا کے قرآن کھولیں، سورہ بقرہ میں ہر مسئلے کا بیان ہے، ہر مسئلے کا، شادی، بیاہ، طلاق، نکاح، کاروبار، لین دین، جنگ، جہاد، سب چیزیں اس کے اندر، آپس کے معاملات، سود کا بیان، جوئے کا بیان، سٹے کا بیان، سب چیزیں. ابھی سیکھتے جائیں عمل کرتے جائیں، سیکھتے جائیں عمل کرتے جائیں. 12 سال لگے اور اتنے خوش ہوئے، اللہ العالمین نے مجھے سورہ بقرہ کا حافظ بنا دیا، عالم بنا دیا، ایک اونٹ نہر کیا، سب کی دعوت کی صحابہ کی خوشی میں کہ بھیا دعوت کھاؤ، آج اللہ نے مجھے سورہ بقرہ عالم حافظ بنا دیا. اسی لیے محمد علیہ السلام کے زمانے میں بھی پورے قرآن کے حافظ صرف 4 صحابہ تھے، سمجھ نہیں تھے. یہ ضروری نہیں ہے
आप पूरे कुरान हाफिज बने, जितना मन सकते हैं, अच्छा है कि पूरा कुरान हो जाए ना हो, कोशिश करें कुछ ना कुछ कुरान आपके सीने में महफूज हो, जमा हो जाए। चार सहाबा थे, हजरत ज़ैद बिन साबित रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत उबै बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अल्लाह अकबर, उबै बिन काब तो ऐसे हाफिज कुरान और क़ारी थे, तो ये कुरान पढ़ते हैं ना तो अल्लाह की तलावत सुनता हो, अल्लाह सुनता हो। बुखारी में हदीस है, नबी अलैहिस्सलाम ने वही की, ए नबी ये कुरान की एक सूरत दे रहा हूँ आपको, सूरतुल बय्यिना, लम यकुन लिल्लज़ीना कफरू मिन अहलिल किताब, ये जाके अपने सहाबी उबै बिन काब को सुना दें। ठीक है जी, उबै मुझसे ये सूरत सुन लो, क्या कर रहे हैं आप, आप पर कुरान नाज़िल हुआ है तो मैं आपसे अच्छा नहीं पढ़ सकता, आपको मैं, आप मुझे क्या सुनाएंगे कुरान, मैं आपकी क्या इशारा करूँगा, मैं क्या करूँ। इन्नल्लाह अमरनी अन अक़रा अलैकल कुरान, मुझे अल्लाह ने हुक्म दे के भेजा कि मैं तुझ पर कुरान पढ़ूँ। अब तो इनकी खुशी के ठिकाने नहीं, कभी कभी है ना उस्ताद भी शागिर्द को अपनी मंजिल सुनाते हैं, रमज़ान में आप देखें अक्सर उस्ताद और भाई सलमान फलान बहुत अच्छे हाफिज़ हैं, मैं सुन लें रात मुझे मसला सुनाना है, गलती ना हो तो अच्छे हाफिज़ देखे सुनाते हैं, बच्चा फ़ख्र करता है उस्ताद जी ने आज मैं मंजिल सुनाई और चार गलती में पकड़ी, मैंने चार गलतियाँ। तो ये चार सहाबा थे, ज़ैद बिन साबित, उबै बिन काब, हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, पूरे कुरान के। और उबै बिन काब, अल्लाह अकबर, रसूलल्लाह अल्लाह ने आपको हुक्म दिया है, हाँ हुक्म दिया है, आप अपनी शान बढ़ाने के लिए और नबी को सवाल करते हैं, या रसूलल्लाह हो सकता है अल्लाह ने ये कहा हो, उबै तेरे सहाबा में जो सबसे अच्छा कुरान पढ़ने वाला हो उसको जाके ये सूरत सुना दो, ये बताएं कि अल्लाह ने मेरा नाम लिया है, उबै की सुनाए, हाँ उबै तेरा नाम लिया है, तुम्हारा नाम उबै बिन काब है ना, हाँ जी मेरी काबी उबै बिन काब, तो अल्लाह ने आसमान में तुम्हारा नाम लिया है कि उबै बिन काब को जाके सुनाओ, अच्छा फिर कह लेंगे वक़्त जिक्र तो इंदा रब्बिल आलमीन, रब्बिल आलमीन की दरबार में उसकी महफिल में मेरा तस्करा हुआ है, रो पड़े खुशी के मारे, अल्लाह भी फरिश्तों से कहता है यार तलावत सुननी है ना तो उबै बिन काब की सुनो। तो ये नबी अलैहिस्सलाम ने उनसे इंटरव्यू किया, जिसने कहा ना मुझे सूरह बकरा याद है, हालांकि वो 18 साल का नौजवान, जैसे हमारा मोहम्मद बिन कासिम आया था सिंध में, नबी ने फरमाया इस अंत अमीर हूँ, जा तू इस फौज के सिपा सालार है, इस लश्कर है तैबा का तू कमांडर है, जा तैबा है ना, तैबा तैबा मदीने का नाम, मदीने का पर यसर नाम था उसका, अंसार और सहाबा ये दो अलग नबी की फौज के सिपाही थे, उनको मिला गया लश्कर लश्कर तैबा, आज भले उसको लोग बुरा कहते हैं लेकिन ये अलग नबी का बना हुआ है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसका अमीर बनाया। अब जो थे ना बाकी सहाबा उस फौज में मुअज़्ज़ज़ हाशमी कुरैशी, एक साहब कह लेंगे यार मैं भी सूरह बकरा याद करने लगा था, अब सुने नुक्ते की बात, नबी अलैहिस्सलाम के ज़माने में रिवाज ये था कि जो हाफिज़ कुरान होता था उसके लिए तहज्जुद पढ़ना लाजमी था, तहज्जुद पढ़ना शरी तौर से बाबत ही नहीं है लेकिन शरीत में इस बात की तरकीब दी गई है, मुस्ताब है कि जो हाफिज़ कुरान हो वो ज़रूर क़यामुल लैल करे, उसकी वजह यह है कि कुरान के हिफ्ज का जो दौर कर रहा है ना उसका सबसे बेहतरीन तरीका तहज्जुद है, सन्नाटे के पास होता है, आप खुद ही ज़ोर ज़ोर से पढ़ें आवाज़ रिपीट आएगी
और चाहे तो कुरान हाथ में लगे पड़े, गलती देखते जाएं, बैठ नहीं जाते। इसीलिए अल्लाह ताला ने कहा या अय्युह नबी या अय्युह मुज़म्मिल कुम लैला इल्ला कलीला अबिन कुछ मिन अबिन कुछ मिनो औदले वरदिल कुरान तरतील नबी आधी रात दो तिहाई रात एक रात फ़क़्रऊ मा तयस्सर मिनल कुरान जितना आसान हो पढ़ो। वो सहाबी कहते हैं मैंने सूरह बकरा इसलिए याद नहीं की कि मुझे सूरह बकरा याद रखने के लिए तहज्जुद पढ़नी पड़ती है, और ये मेरे बस की बात नहीं है, कमज़ोर आदमी। नबी ने हौसला अफजाई की, नहीं नहीं सिर्फ इस बिना पर कुरान को याद करना मत छोड़ो। और आप लोग सुन लें, कोई भाई ये ख्याल ना करें जी भले साहब ने बयान किया था कि जो कुरान हाफिज़ हो वो तहज्जुद ज़रूर पढ़े, तो मैं तो पढ़ता नहीं, मैं फिर छोड़ता नहीं। अफजल चीज़ है, बेहतर चीज़ है, कर लें, बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह का एहसान है, और अल्लाह की तौफीक से ये नसीब होता है। अल्लाह सबको तौफीक दे। और इस तहज्जुद के बरकत अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मकाम महमूद रखा, ऐसा या वैसा कर रब का मकाम महमूद। तो जब उसने ये कहा ना कि मैं इसलिए नहीं याद किया, और नहीं आपने बड़ी बेहतरीन मिसाल दी, कहा तअल्लम अल-कुरान। मैंने ये कहा था शुरू में ना, कुरान के तअल्लम का माना है कुरान याद करना। यह अल्फाज हदीस के तअल्लम अल-कुरान, मेरे साहबा कुरान सीखो, कुरान याद करो, भले नफिल ना पढ़ो, तहज्जुद ना पढ़ो, क़याम लैल ना करो, ताकत नहीं है, याद करो। कर क्यों? कुरान याद करने वाले की मिसाल ऐसी है जैसे कि मटका है जिसमें मुश्क की अंबर भरी हुई है। मतलब क्या? अगर आपके सीने में कुरान है तो आपका सीना मुश्क की अंबर से भरा हुआ है। अब आपकी खुशी है इस मुश्क की अंबर को फैलाएं तो रात को उड़ जाएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम यासीन वल कुरान हकीम पढ़ना शुरू कर दें, तहज्जुद पढ़ें, तरावी पढ़ें, नफिल पढ़ें, क़याम करें, आवाज़ गूंजेगी, जहाँ जहाँ तक आवाज़ जाएगी हर चीज़ आपके ईमान की गवाही देगी। हो सकता है बहुत सबको हिदायत मिल जाए, बहुत सब रास्ता मिल जाए। जिन्नात शैतान की औलाद है, जिन्नात उनके सरदार शैतान है। काना मिनल जिन, शैतान ने नबी की तहज्जुद में ही कुरान सुना था और इस्लाम ले आए थे। इन्ना आमन्ना बिरब्बिना वलन नुशरिक बिरब्बिना अहदा, बल्कि एक रात को आप नहीं उठ सके तहज्जुद के लिए, बीमार थे, तो एक बुढ़िया बराबर रहती थी, काफिर थी, वो कहती थी रात को इसके बाद शैतान आता है और ये उससे हम कलाम होता है। हालांकि अल्लाह के कुरान पढ़ के अल्लाह से हम कलाम होते थे, तो वो आपका मजाक उड़ाती थी, तो उस दिन नहीं उठे, आके मजाक किया, लगता है तुम्हारा शैतान तुमसे नाराज हो गया है, तुम्हारी अनबना हुई है। अल्लाह को इतनी गैरत आई, अजबरील जाओ बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वज़्ज़ुहा वल्लैल इज़ा सजा मा वद्दअका रब्बुका वमा क़ला वलल आखिरतु खैरुक मिन अल-अूला वलसौफ़ा युतीका रब्बुका फ़तर्ज़ा। इसके बाद शैतान नहीं आता, मैं इससे हम कलाम बताऊं और नबी आप गम न करें, आपका रब आपसे नाराज नहीं है, उसने आपको छोड़ा नहीं है, और अल्लाह आपको इतना देगा, इतना नवाजेगा कि आप राजी हो जाएंगे। और वो दिया क्या? इन्ना आता इन्ना कल कौसर, वो हौद कौसर दिया जो किसी को नहीं दिया। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर आप कुरान को याद करते हैं तो आपकी मुश्क अंबर मटके में बंद है, डोरी से आपने ऊपर से बांधा हुआ है, और अगर रात को उठ के तिलावत करते हैं, पढ़ते हैं, खुशबू फैल रही है। मकसद क्या? किसी लिहाज से भी हाफिज कुरान घाटे में नहीं है। और आखिरी बात, अल्लाह ने फरमाया जो कुरान पढ़े उसको याद करे और उस पर अमल करे, उसके हलाल को हलाल जाने, हराम को हराम जाने,
اللہ رب العالمین آپ سن چکے ہیں جنت میں اس کو کیسے مقام دے گا. ایک آیت پڑھتا جا ایک درجہ چڑھتا جا. اور ایک حدیث میں اللہ تعالیٰ قرآن کی سفارش پر اس کے ماں باپ کو بھی جنت کی جوڑے پہنائے گا. اچھا آپ دیکھیں ہوتا یہ ہے, بچہ مدرسے میں آیا, حفظ کیا, پڑھ گیا, عالم بن گیا, حافظ بن گیا, قاری بن گیا, تو مدرسے کا یونیفارم ہے اس کے پاس, بچہ خود بھی خوبصورت ہے, جوان ہے, حسن شکیل ہے, سرخ سفید ہے, ماں باپ دیہاتی ہیں, دھوتی پہنی ہے, میلے کچیلے کپڑے, بنٹے کھنڈے ہیں, گال پھسکے ہوئے ہیں, لیکن آپ کیا کرتے ہیں, بھائی فلاں صاحب کا بیٹا حفظ میں اتنے نمبر لایا اس کے لیے ایک جوڑا انعام میں دیا جا رہا ہے, دیتے ہیں دیتے اس کو, دیا کہتے ہیں اس بچے کے والدین کو بھی ایک کاٹن کا سوٹ بطور گفٹ دیا جا رہا ہے. وہ کیا کہتے ہیں, وہ جی سانو کیوں دینا بھائی, ایسا کی کیتا ہے, ماں باپ بچارے دیہاتی, جنت میں بھی وہ ماں باپ کہیں گے جب ان کو جوڑا پہنا جائے گا, بیما خوشی نہ ہاضا, ہمیں یہ جوڑے کیوں پہنا جا رہے ہیں بھائی, ہمیں کیا کیا, کہا بعقص والدکم القرآن, تمہارے بیٹے نے قرآن حفظ کیا تھا, تم نے بچے کو داخل کیا نا مدرسے میں, تو ماں باپ کا بھی حصہ نہ آتا ہے, اگر داخل نہ کرتے نہ لاتے یہاں پر شوق نہ دلاتے, کچھ ماں باپ خود بچوں کا دل توڑتے ہیں. اب حیران ہوں گے, بات آئی تو بتا رہا ہوں آپ کو, یہ جو ادارہ نا آپ کا کیا نام ہے اس کا, المدرار انسٹیٹیوٹ, دیکھا نا آپ نے, جانتے ہیں بڑا کام کر رہا ہے اس میں, مطلب اس کا جو ڈائریکٹر ہے عاطف بٹ, یہ میرا شاگرد ہے ماشاء اللہ, بہترین جانتا ہے, بڑے بڑے کالج میں لیکچر دے رہا ہے, ان کے والد کا کاروبار ہے یہ, پھر اس کا اے سی وغیرہ کا, 3000 بھائی ہیں ان کے, سارے بھائی باپ کاروبار کرتے ہیں, کروڑ پتی لوگ ڈیفینس میں مانگ رہا ہے, یہ ایک بچہ ہے نا شروع سے رغبت تھی دین کی طرف, تو باپ اس سے ناراض رہتا تھا, تو کیا کہہ رہے پڑھ دے, کیا رکھا ہے اس کے اندر, ملا بنے گا, فلاں بنے گا. اب جب اس کا کام چلا, ادارے بنے, اور وہ آپ کا سینیٹر عبدالحسیب خان صاحب سے جانتے ہو, جانتے ہیں سینیٹر عبدالحسیب خان, سینیٹر ہے بہت بڑا آدمی, ڈیفینس بنگلہ ہے اس کا, اس نے بنگلے میں پورا لان دیا ان کو, کمرہ دیا ہے, ہر ہفتے درد ہوتا ہے, فنڈ دیتا ہے, پھر انہوں نے پروگرام کیا, 250 آدمی آئے, دعوت کھائی, تقریر ہوئی, اب اس کا واپسی نہ تھا, میرا بیٹا عاطف بٹ, میں نے کہا چودھری صاحب اب کیا حال ہے آپ کا, اب تو خوش ہیں, ہاں جی تو صحیح کہتے تھے, دین بڑے بڑی برکت ہے, بڑی برکت ہے, آج لوگوں نے شاباش دے رہے ہیں, آپ کے بیٹے ماشاء اللہ ایسی تقریر کی سی انگریزی میں, ایسی یونیورسٹیاں جہاں آج تک کوئی گیا نہیں, مولوی نہیں جا سکے, بیٹا چلا گیا آپ کا, تو یہ اللہ کی دین ہے, آپ حوصلہ مت ہاریں, بچوں کو لائیں, داخل کریں, نیت خالص رکھیے اپنی, سارا دار مدار نیت پر ہے, اور کچھ نہ ملے یارو, اگر آپ کا بچہ آپ کے 10 رشتہ داروں کو, دیکھیں اللہ جو فیصلہ کرے خود بدلے تو بدلے, دنیا کا کوئی مائی کے لال اس سے فیصلہ بدلوا نہیں سکتا, جنت دے دی تو کوئی اس کو نہیں کروا سکتا. امیر حمزہ کا قاتل واشی بن حرب ہے نا جنت میں, واشی بن حرب جنت میں جائے گا, ایمان لے آیا تھا, نبی کے چچا ابو لہب کہاں جائے گا, سیف اللہ نار ذات اللہ, کوئی نہیں ملا, لیکن قرآن کی سفارش سے, حافظ کی سفارش سے اللہ اپنا فیصلہ چینج کر دے گا. حافظ قرآن کے 10 ایسے رشتہ دار, خاندان کے لوگ, چاچا, مامو, خالو, جو بھی ہو, کیونکہ بات ویسا ہوتا ہے کہ چاچا مامو بھی سبب بن جاتے ہیں نیکی کا,
बाप नहीं भेजा बच्चे को मदद से, चाचा कह रहे हैं भेजो भाई, आपके 8 बेटे हैं, 7 कारोबार कर रहे हैं, एक दिन पढ़ लेगा, अच्छा क्या बात है, 100 मिलेगा, नेक बनेगा, अच्छा तेरे कहने भेजता हूँ। ऐसे 10 आदमी अगर एक घर में 4 हाफिज कुरान है, फर्ज कर ले तो हो गए 40 आदमी। एक खानदान में अगर 30-40 आदमी है, उनमें 10 हाफिज हैं, 10 100 आदमी, लोग बोले मियाँ ये जनरेटर तो तुम्हारे ये दावा खाना चले जा रहा, ले जा रहा, तू भी आ तू भी आ, भाई हमारे अल्लाह भेज रंग। इसलिए मैं गुजारिश करूँगा तो यहाँ सुबह जो कुरान का आगाज़ हो रहा है, आप सब हजरात टाइम निकालें और एक बच्चा अपना वक्फ कर दें इसके लिए, और ये कोशिश करें लंगड़ा लुगड़ा ना हो, खाना ना हो। हमारे यहाँ मुसीबत ये है जो सबसे निकम्मा बच्चा होता है ना, चल भाई मदरसे की रोटियाँ खाएगा और वहीं पढ़ेगा, कुछ बन जाएगा तो बन जाएगा, ला ला वो ठीक है, आप अगर भेजें तो वो बन के निकल जाए, अल्लाह बना दे, कल को आप उसके पाँव पकड़ेंगे बेटा हमारी सवारी कर देने लग गया तो जल्द आगे बना दिया, लेकिन आप ऐसा ना करें। वरना मदरसे में आमच भी थे, चुने ही आग वाले, आमा नाबीना भी थे, आर लंगड़े भी थे, लेकिन ये है कि अल्लाह हम सबको तौफीक दे कुरान पढ़ने पढ़ाने की, याद करने की, अमल की तौफीक दे। वाखर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तो आप तशरीफ़ ले आएँ, इदारे का तारुफ करा दें।
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من حمده ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں سب سے پہلے تو آپ سب کو ویلکم کرتا ہوں اور آپ سب کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ آپ سب نے وقت نکالا اور ہمارے اس حفظ کا جو ہم شعبہ انشاءاللہ سٹارٹ کرنے جا رہے ہیں اس کے اورینٹیشن سیشن میں تشریف لائے، اور اس کے بعد شیخ صاحب کا بھی شکر گزار ہوں، شیخ صاحب نے وقت نکالا، اتنے دور سے آئے اور علمی گفتگو آپ سب کے سامنے رکھی. بارک اللہ فی. میری بھی پریزنٹیشن مختصر سی ہے، انشاءاللہ زیادہ ٹائم نہیں لیں گے انشاءاللہ آپ لوگ کا. بس چونکہ انشاءاللہ اس کو ہم فرسٹ ٹائم کر رہے ہیں اپنے انسٹیٹیوٹ میں، اس لیے کچھ بیسکس اور کچھ بنیادی باتیں ہوتی ہیں، وہ اگر کلیئر ہو جائیں تو اچھا ہوتا ہے، اور کچھ آپ لوگ کے ذہنوں میں سوال ہوں تو وہ انشاءاللہ کلیئر کر لیا جائے. الحمدللہ بروج انسٹیٹیوٹ کی سب سے پہلے تو بتائیے فرسٹ ٹائم کون آیا ہوا ہے یہاں پہ؟ فرسٹ ٹائم. اچھا، باقی لوگ ماشاءاللہ آئے ہوئے، تو باقی لوگ بھی جانتے ہوں گے جو ہماری ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں یہاں پہ. بروج انسٹیٹیوٹ کا بنیادی مقصد ہے لوگوں کو علم اور علماء سے جوڑا جائے، اور ظاہر ہے اس کے کچھ طریقے کار ہم نے اپنائے ہیں، اور اس میں ایک سب سے جو بنیادی ہمارا کورس ہے وہ ہے ہمارا درس نظامی کورس، عالم عالمہ کورس جس کو ایک نام دیا ہوا ہے، اور وہ 5 سالہ کورس ہے، شام کے ٹائم پہ ہوتا ہے، اور الحمدللہ ہم نے 1-2 سال سے اس کو شروع کیا، اللہ نے اس میں بھی کافی کامیابی دی. اب ہم نے سوچا کہ کیوں نہ، اللہ نے ہمیں جگہ دی ہے اور لوگوں کی خاص طور پہ بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے کہ یہاں پر حفظ اور ناظر کی کلاسز شروع کی جائیں، تو ہم نے بھی سوچا کیوں نہ اس کو جلد از جلد اس کو شروع کیا جائے. باقی بنیادی طور پہ ہمارے ادارے میں کوئی، میں سمجھتا ہوں اگر کوئی آ رہا ہے اور ہمارے فیس بک پیج کو وزٹ کرتا رہتا ہے، کوئی زیادہ انٹروڈکشن کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے یہاں یہ عالم کا کورس ہے، اسی طرح سنڈے اونلی ہمارا ایک فہم دین کورس ہوتا ہے، اسی طرح منتھلی ورکشاپس ہوتی ہیں اور مختلف ٹاپکس پہ، تربیتی، فقہی، اصلاحی موضوعات پہ. اسی طرح خواتین کی صبح میں کلاسز ہوتی ہیں، علماء کے، مشائخ کے ماہانہ دروس اس میں بھی رکھے جاتے ہیں. تو اسی طرح ہم نے 3 مہینے پہلے ایک پراپر عربک ڈپارٹمنٹ شروع کیا، جس کے اندر قرآن کے عربک، اسپوکن عربک اور مختلف بچوں کے حوالے سے عربک کورسز شروع کیے. اب اللہ کے فضل و کرم سے ہم ایک پورا حفظ اور ناظرے کا ڈپارٹمنٹ کا آغاز کر رہے ہیں، اور ظاہر ہے اللہ کا ہم سمجھتے ہیں ایک بہت ہم پہ احسان ہے، فضل ہے کہ اللہ نے ہمیں یہاں تک پہنچایا، اور ظاہر ہے آج ہم اللہ سے دعا گو بھی ہیں کہ اللہ ہمیں اس میں بھی مزید کامیابی عطا کرے اور اس کو اپنی بارگاہ میں قبول کرے. تو سب سے پہلے ہمارا پرپس کیا ہے، ہمارا مقصد کیا ہے حفظ اور ناظرہ پروگرام کو شروع کرنے کا؟ ظاہر سی بات ہے وہ اور کوئی نہیں ہے، وہ یہی ہے کہ قرآن کے جو حقوق ہیں ان کی ادائیگی ہو. شیخ صاحب نے بھی کچھ نہ کچھ دائرہ ذکر کیا ہے، لیکن ہم پر قرآن کے کتنے حقوق ہیں، کوئی اگر پارٹیسپیٹ کرنا چاہے. ہاں جی، ایک، دو، تین، پانچ، 500 کچھ تو ہوں گے. ہاں جی، پڑھنا ایک ہو گیا جی، قرآن کو پڑھنا قرآن کا بہت بڑا حق ہے. ہاں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انسان قرآن کا ایک حرف بھی پڑھتا ہے تو 10 نیکیاں اس کو مل جاتی ہیں. ولا اقول الف لام میم حرف، میں
मैं ये नहीं कहता जी अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, वलाकिन अलिफुन हर्फुन वलामुन हर्फुन वमीमुन हर्फुन। ये अलिफ लाम मीम एक बच्चा पढ़ता है या एक शख्स पढ़ता है, तीस ने क्या अकाउंट में। और जी कुरान को याद करना, लेकिन कुरान को याद करने से पहले दो हक है कुरान के। हाँ, समझ के पढ़ना, कुरान को समझ के पढ़ना। और मैं ये समझता हूँ कि कुरान को याद करने से ज़्यादा एक, यानी कि जी कुरान को बहुत ज़्यादा याद कर लिया, समझ कुछ भी नहीं आता, इसका उसका कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि कुरान पहले, कुरान के हुकूक हैं जी, पढ़ना, उसको समझना, उस पर अमल करना। जब समझ ही नहीं आएगा, अमल कैसे होगा? समझ आएगा तभी तो याद करेंगे ना भाई। ये कैसे पता चलेगा कुरान हिफ्ज भी करना है? हाँ, अहादीस की अहमियत क्या है, सुन्नत की अहमियत क्या है, क़यामत क्या है, हम हिफ्ज भी क्यों कर रहे हैं, हम बच्चों को कुरान क्यों याद करा रहे हैं? भाई हर किसी को तो दुनियावी एतबार से तो कहते ना कि कोई शौक तो नहीं है कि बस मदरसे में डाल दिया। भाई अपनी आखिरत संवारने का है ना, कि इंसान की आखिरत संवर जाए, खुद नहीं हिफ्ज कर सके या खुद कर लिया तो बच्चे कर लें, तो ये कुरान ही बताता है ना भाई। तो कुरान को समझना, समझ के पढ़ना, ये कुरान का दूसरा हक है। और हमारे यहाँ ये कोर्स अल्हम्दुलिल्लाह हिफ्ज नाजरे से पहले मैं समझता हूँ ये कोर्सेज मौजूद हैं कि जिसमें हम ये कहते हैं कि जी कुरान को समझने के मौाक़े अब तक के बहुत ज़्यादा हैं अल्हम्दुलिल्लाह। और इंशाल्लाह अभी रमज़ान भी शुरू हो रहा है, रमज़ान में दौरा कुरान का भी प्रोग्राम है, 15 शाबान, तकरीबन 15-16 शाबान से लेके आखिरी रमज़ान तक, वो कुरान को समझने के लिए है। तीसरा क्या आता है जी? कुरान पे अमल करना। हाँ, कुरान अब इल्म तो आ गया लेकिन अमल में नहीं आया, उसका क्या फ़ायदा? गालिबन सुफियान सौरी रहमतुल्लाह कहते हैं कि जी इल्म जो है ये अमल का दरवाज़ा खटखटाता है, अगर उसको जवाब मिले तो वो रुकता है, नहीं तो वो चला जाता है। अगर इंसान का इल्म उसके अमल में नहीं आए, उसकी ज़िंदगी में नहीं आए, तो इस कुरान के इल्म का और कुरान का कोई फ़ायदा नहीं। इसलिए हमारे इस हिफ्ज और नाजरा के शोबे का एक बहुत अहम हिस्सा बच्चों की तरबियत भी है, कि ना सिर्फ उनको कुरान का हाफिज़ बनाया जाए बल्कि अखलाकियात, नमाज के तरीके, दुआ, अस्कार, इन सब के साथ तमाम जो कह लीजिए मैनर्स, बातचीत के तरीके, उसका भी हिस्सा हमने रखा है कि एक इंसान हाफिज़ बने लेकिन बहुत अच्छा मुसलमान भी बने, तरबियत भी हो, अमल भी हो, फिर कहीं जाके हम कहते हैं कि जी कुरान को याद करने का एक हक आता है कि जी कुरान को याद भी करना है, कुरान को हिफ्ज भी करना है, सीनों में महफूज भी करना है, वरना कुरान भूल जाएंगे। वैसे तो हो ही नहीं सकता कि आज आप, वो कहते हैं ना कुरान की दुनिया में जितने भी कुरान के नुस्खे हैं आप सारे एक जगह इकट्ठे करें, उनको आग लगाएं, अगले ही लम्हें उतने या उससे ज़्यादा नुस्खे इस दुनिया में मौजूद होंगे, क्योंकि ये कुरान लोगों के हाथों में नहीं है, सीनों में, और सीनों से मुंतकिल हुआ, इसलिए कोई गलती भी आज इसमें नहीं हो सकती। और पांचवा हक क्या है जी? हाँ, फैलाना, दूसरों तक पहुंचाना, इसके अबलाग और तबलीग करना, ये कुरान के पांच हक है हम पे। हम ये देखें हम क्या है, पांच हक अदा कर रहे हैं। दोबारा दोहरा लें, नंबर वन पढ़ना, समझ के पढ़ना, तीसरा अमल करना। वो कहते हैं जी हम तो कुरान बहुत पढ़ते हैं लेकिन हमारे घर के और हमारे मामलात हल नहीं हो रहे। वो भाई तुमने पढ़ के समझ के कितना पढ़ा, तुमने उस पर अमल ही कितना किया। वो मैं बार बार बताता हूँ एक बात कि जी वो एक खातून ने हमें कहा कि जी हमारे, हम घर में तो सूरह फातिहा भी पढ़ते हैं, आयतुल कुर्सी भी पढ़ते हैं, सूरह बकरा की तिलावत भी बाकायदगी से होती है, फजर के बाद भी तिलावत होती है, हमारे घर में ये जिन जिन्नात के मामला हल नहीं हो रहे, क्यों? मैं भी परेशान हो गया, मैंने कहा यार बात तो सही है, हमने एक हमारे बुजुर्ग शेख हैं इसी तरह, उनसे जाके पूछा शेख ये मामला है, मैंने कहा भाई पढ़ तो रहे, जाके घर का माहौल तो देखो, अमल कितना कर रहे हैं, इधर कुरान की तिलावत हो रही है, उसके बाद ये टीवी गाने बजाने चल रहे, जिंदगी में अमल में नहीं आ रही उसके मुताबिक। सूर्य बकरा तो पढ़ रहे लेकिन सूर्य बकरा के मुताबिक अमल नहीं हो रहा,
कुरान तो याद किए चले जा रहे हैं, रमजान में तरावी पे तरावी, कुरान के खत्म पे खत्म हुए चले जा रहे हैं, लेकिन जिंदगी तब्दील नहीं हो रही, भी अमल असर कैसे होगा। बहरहाल तो तीसरा भाई अमल करना, चौथा याद करना, जिसके लिए आज हम यहाँ पे इकट्ठा हैं और जो हम ये शोबे का आगाज कर रहे हैं, और पांचवा इसको आगे पहुंचा। ये सब हम सब पे फर्ज है, ये किसी एक की जिम्मेदारी नहीं है, कुरान के हक हैं हर मुसलमान पे। तो पहला ये, दूसरा नई जो जनरेशन है उसका कुरान के साथ एक ताल्लुक कायम किया जाए। आज इस छोटी उम्र में कुरान की तालीम जब सीने में दाखिल होगी और उसके मुताबिक ज़िंदगी दुरुस्त होना शुरू होगी, इंशाल्लाह आगे आने वाली ज़िंदगी में इसका बेइंतहा फ़ायदा होगा। बुनियाद अच्छी हो जाए इंशाल्लाह जो अगले मराहल हैं वो और आसान हो जाते हैं। और चौथा तरबियत, बच्चों की तरबियत करने का एक बेहतरीन मौका कि भाई आप उनको शुरू से कुरान का माहौल दीजिए। आपको पता है दुनिया में इस वक्त लोग जो अंग्रेज़ है, आज तो हमारे यहाँ स्कूलिंग स्कूल सिस्टम है ना, स्कूल्स हैं, बिजनेस है एक स्कूल, हम भी दो बिजनेसेस के बीच में बैठे हैं, ठीक है, एक इधर भी एक बिजनेस है, एक इधर भी एक बिजनेस है, जितना भी वेस्ट है अंग्रेज है। आज दुनिया में दो स्कूल ऑफ थॉट है स्कूल्स के हवाले से, एक कहता है स्कूल होना ही नहीं चाहिए और ये ज़्यादा प्रेवेलेंट है, कहते हैं जो स्कूल का जो सिस्टम है ना ये ख़त्म हो चुका है, ये हमारे बच्चों को, हमारे मुस्तकबिल के लोगों को बर्बाद कर रहा है। टेड टॉक्स का नाम सुना है आप में से किसी ने? टेड टॉक्स, जितने भी लोग दुनिया में अपनी अपनी फील्ड में कामयाब तरक्की याफ्ता लोग होते हैं ना, वो अपने आके उस टॉक्स पे 10 मिनट, 11 मिनट, 5 मिनट, 20 मिनट अपने एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। बहुत बड़ा एक प्लेटफॉर्म है दुनिया भर में होता है। आपको पता है उस पे सबसे ज्यादा देखे जाने वाली वीडियो कौन सी है? हाँ जी, उस पे सबसे ज्यादा दुनिया में जो देखे जाने वाली वीडियोस है ना, बिलियंस ऑफ व्यूज हैं, वो ये कहते हैं कि स्कूल स्किल क्रिएटिविटी, स्कूल जो है क्रिएटिविटी तबाह कर रहे हैं। कहते हैं बच्चे को आप नेचुरली लर्न करने दें, नेचुरल सीखने दें। तो बहरहाल मैं ये नहीं कह रहा आप जाएं और बच्चों को निकाल के बाहर कर दें, बहरहाल मैं ये नहीं कह रहा फिलहाल अभी, लेकिन इस पर तहकीक करें, इस पर सोच विचार करें, कम से कम सख्ती कम। बता ये बात क्यों रहा हूं कि एक होता है जबरदस्ती पढ़ाना, जबरदस्ती तालीम या इल्म कोई थोपना, और एक है उस माहौल को देना। आज अगर हम मुस्तकबिल में अपने बच्चों को कुरान के साथ ताल्लुक जुड़वाना चाह रहे हैं तो अभी से माहौल दें उनको, अभी से उनको जोड़े। हम कहते नहीं बेटा कुरान पढ़ो, कुरान के मुताबिक जिंदगी गुजारो, खुदा के कुरान को आगे फैलाओ, और माहौल वही चल रहा है दूसरा वाला, वो कभी भी नहीं होगा। बहरहाल तो ये एक हमारे मकासद में ये चीज़ें शामिल हैं। बाकी जल्दी से बात कर लेते हैं दूसरी चीज़ों पर जो हम इस कोर्स या फिर हमारे इस शोबे के हवाले से हैं। सबसे पहले तो इस शोबे के जो इंशाल्लाह हमारे हेड हैं वो हमारे कारी शुएब साहब हैं, इंशाल्लाह अगर कोई सवाल होगा तो शेख साहब आप आ जाएं, अंदर तशरीफ ले आइए। इन्होंने माशाल्लाह 8 साल डिफेंस में एक इदारा है उसमें इन्होंने अपनी जो है यानी फ़राइज़ अंजाम दिए, और अब माशाल्लाह हमारे साथ मुंसलिक हैं और उससे भी कहीं ज़्यादा इनका एक्सपीरियंस है, कई इदारों में विज़िट कर चुके हैं, एग्ज़ाम्स ले चुके हैं, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक एक्सपीरियंस एक हेड हमारे साथ हैं इस शोबे को चलाने के लिए। अच्छा, एक कुछ पॉलिसीज पे आ जाएं जल्दी से। जेंडर, अच्छा हमने हमारे पोस्टर पे लिखा था कि हमारा जो इस शोबा डिपार्टमेंट ऑफ हिव्स और नाजरा है ये तकरीब लड़के लड़कियां दोनों के लिए है, ठीक है, तो इसमें हमें लगा थोड़ी सी कन्फ्यूजन हो गई, या चले कन्फ्यूजन नहीं, ये मौका था इसको क्लियर करने का, वो यही था कि हमारा जो हिव्स है इस साल वो सिर्फ बॉयज़ के लिए है, ठीक है, और जो नाजरा है वो बॉयज़ गर्ल्स दोनों के लिए है, ठीक है। तो पहले साल हम हेव सिर्फ बॉयज़ का शुरू कर रहे हैं, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा अगले साल गर्ल्स का भी शुरू कर लेंगे, ठीक है, लेकिन नाजरा दोनों का ही है। तो
कोई अपनी बेगर, और हम इसका मकसद भी यही है कि बच्चों को हम अच्छे से एक नाजरा पढ़ाएं ताकि इस काबिल बना लें कि वो फिर जो मैार हम यहाँ सेट कर रहे हैं उसमें अच्छे से हिफ्स के शोबे में दाखिला ले सकें। नंबर वन। नंबर टू, टाइमिंग्स आप सबके इल्म में हैं, पीर से हफ्ता 5 दिन इंशाल्लाह हमारी पढ़ाई के दिन हैं, और जुम्मे को हाफ डे होगा, 11 बजे इंशाल्लाह छुट्टी हो जाएगी, और जुम्मे को नाजरे की भी छुट्टी है, सही है जी। इसी तरह सैटरडे ये 4 बजे तक क्लास होगी, यानी आम दिनों में 5 बजे तक, सैटरडे को 4 बजे तक। इसी तरह जो फैसिलिटीज हम दे रहे हैं वो आपके सामने हैं, जिस कमरे में भी हम स्टूडेंट्स को रखेंगे, ऊपर भी हमारे पास 4-5 रूम्स हैं, इधर भी हैं, अभी फ़िलहाल हम इसी में पार्टीशंस करेंगे, प्रॉपर क्लासरूम्स बनाएंगे। इसी तरह आप अगर कभी आम दिनों में हमारे यहाँ आए हों तो हमारे यहाँ प्रॉपर पार्टीशनिंग हुई भी होती है, कई मल्टीपल क्लासेस चल रही होती हैं हॉल्स में, उसी तरह हम क्लासेस को करेंगे। और जो उसमें फैसिलिटीज़ यही हैं जो आपके सामने हैं, कारपेटेड फ्लोर होगा इंशाल्लाह, और एसी की जहाँ तक बात है, एसी हमने उसमें मेंशन तो कर दिया था, हमारा जो पोस्टर है, जो हमारी एडवर्टाइजमेंट है, उसमें हमने एसी का तो लिख दिया था, लेकिन वो एसी हम बिल्कुल बवक्त ज़रूरत चलाएंगे, इसलिए नहीं कि बिल ज़्यादा आएगा, इसलिए कि बच्चों की तरबियत हम समझते हैं जितना नेचुरल एनवायरनमेंट में हो सके उतना बेहतर है। 8 से 5, 4 साल तक एक बच्चा एसी में बैठेगा तो उस स्कूल में भी शायद एडजस्ट ना हो सके जहाँ एसी ना हो, ठीक है ना। और सीधी सी बात है कि अल्लाह ने एक नेचुरल जो इंसान को उसकी अपब्रिंगिंग रखी है वो किसी मसनूई चीज़ों में नहीं रखी। हाँ, हमारे यहाँ हर जगह एसी आ रहे हैं, मस्जिद में आ रहे हैं, ऑफिस में, घरों में, स्कूलों में, सब जगह एसी हैं, लेकिन जितना ज़्यादा इंसान नेचर के करीब रहे उतना बेहतर है। हाँ, जैसे हीट वेव आ जाती है बिल्कुल ही नागुजीर हो जाता है बैठना, हाँ इंशाल्लाह उसमें एसी मौजूद है, इंशाल्लाह बिठाएंगे ताकि बॉडी मजबूत रहे, इससे इंसान का जिस्म कमज़ोर और मोहताज हो जाता है चीज़ों को। और इस एज में जहाँ 5 साल का बच्चा भी ले रहे हैं अपने इदारे में, तो उसको हम नहीं चाहते कि जी हमारी वजह से उसका मुस्तकबिल ख़राब हो जाए, ठीक है जी। इसी तरह अच्छा, फैसिलिटीज़ में वॉशरूम्स हैं लड़कों के लिए, वॉशरूम्स वही जो मर्दों के होते हैं पीछे की साइड पे, लड़कियों के लिए अंदर होंगे वॉशरूम्स जो अंदर वाली साइड है, और लड़कियों के लिए जो नाजरा होगा ये पीछे वाले एरिया में होगा, लड़कों के लिए यहाँ और ऊपर की साइड पे होगा। और इंशाल्लाह जो कैलूला भी हमारे यहाँ एक दिन में टाइम है कैलूला का, वो भी इंशाल्लाह होगा, उसके लिए भी ऊपर एक रूम मुख्तस है। इसी तरह जो खाने पीने का सिलसिला है, और दिन में इंशाल्लाह एक ब्रेक टाइम होगा मुख्तस, आधा घंटा, पौना घंटा, ताकि उसमें कुछ ना कुछ फिजिकल एक्टिविटी, कुछ ना कुछ स्पोर्ट्स हो सके। तो उसके लिए अल्हम्दुलिल्लाह पीछे हमारे पास जगह है, वो डेवलप हो रही है, साइडों पे इधर भी गार्डन भी है, अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी फैसिलिटीज़ है, इंशाल्लाह टेबल टेनिस की टेबल वगैरह भी हम लगा देंगे ताकि और इसमें फिजिकल जो फैसिलिटीज़ हैं एक्टिविटीज़ के लिए वो इजाफा हो जाए इसमें। इसी तरह फीस का जहाँ तक ताल्लुक है, फीस मेरे ख्याल है आप सब के इल्म में होगी, नहीं तो हमारी जो फीस अभी हमने रखी है वो 5,000 रुपीज़ पर मंथ हिफ्स के लिए रखी है, और 1,000 रुपीज़ पर मंथ नाजरे के लिए रखी है, क्योंकि हम चाहते ये हैं कि जी जो हिफ्स का हमारा डिपार्टमेंट है वो डोनेशंस पे ना चले, जो पेरेंट्स आ रहे हैं वो उसी की कॉस्ट ही दें जो उनके बच्चे पे लग रही है। जरा स्कूलों में जाते हैं तो उधर जाते हैं कॉस्ट से ऊपर देते हैं, प्रॉफिट भी देते हैं, तो इधर सिर्फ कॉस्ट हम लेंगे। ज़ाहिर हमारा तो इदारा ही वैसे डोनेशन और उस पर चलता है, नॉट फॉर प्रॉफिट तो इदारा है ही, लेकिन ये हम चाहते हैं कि ये भी डोनेशन पे ना चले, ख़ासतौर पे हिप्स प्रोग्राम। इसी तरह एडमिशन लेकिन जो है वो 3 मंथ्स की एडवांस पेमेंट करनी होगी, और अगर 3 मंथ्स के देने में वैसे हम प्रेफर यही करेंगे, अगर बहुत कोई मसला आ रहा है तो ठीक है हम 1 महीना या 2 महीने का गैप दे सकते हैं, लेकिन 3 महीने की एडवांस फीस होगी, एडमिशन चार्जेस कोई नहीं, नो एडमिशन चार्जेस। इसी तरह यूनिफॉर्म है, हमारे यहाँ मिक्स है, हमारे यहाँ 4 डेज़ अ वीक यूनिफॉर्म डेज हैं और 2 डेज़ अ वीक नो यूनिफॉर्म डे, तो उन 2 दिन बच्चे अपने घर के आम कपड़ों में आए, और बाकी दिनों में जो हमारा यूनिफॉर्म होगा वो इंशाल्लाह जब क्लासेस शुरू होंगी आप लोग को बता दिए जाएंगे, टेलर बता दिया जाएगा, यूनिफॉर्म का स्टाइल बता दिया जाएगा, वो आप जाके नॉमिनल्स है वो जाके आप स्टिच करवा लीजिए।
तरबिया सेशंस, जैसे मैंने कहा कि तरबिया सेशंस भी इंशाल्लाह हम रखेंगे पेरेंट्स के लिए, बच्चों के लिए, बच्चों के लिए ख़ास तौर पे उनके अखलाकियात और मैनर्स और इसी तरह तज़किया के हवाले से मुख्तलिफ स्पीकर्स के, मुख्तलिफ टीचर्स के। हमारे यहाँ मदरसे में, हमारे यहाँ दरस निज़ामी में बहुत उलमा मशाइख आते हैं, उनको हम इंशाल्लाह इंगेज करेंगे इसमें ताकि वो बच्चों के साथ थोड़ी इस तरह की एक्टिविटीज़ करें। हिफ्ज़ के साथ साथ नमाज, दुआएं, अस्कार, तजवीद के भी सेशंस इंशाल्लाह रखे जाएंगे। स्पोर्ट्स का मैंने आपको बता दिया। लंच इंशाल्लाह हम यहीं किचन अल्हम्दुलिल्लाह डेवलप कर रहे हैं, तो किचन इंशाल्लाह क्योंकि क्लासेस हमारी रमज़ान के बाद ही होंगी तो तब तक किचन रेडी हो जाएगा। इन हाउस हमारी कुकिंग होगी, होम मेड इंशाल्लाह लंच आपके बच्चों को दिया जाएगा। इसी तरह कैलुलर टाइम नमाज के बाद, खाने के बाद, और साल के आखिर में या जब भी जो एक मुख्तस वक्त होता है एक इम्तिहानात का, तो वफाकुल मदारिस के लिए की तरफ से सर्टिफिकेशन भी इंशाल्लाह पहले तो प्रिपेयर करेंगे उसके एग्ज़ाम्स के लिए, और भी उनकी तरफ से एक प्रॉपर सर्टिफिकेशन भी दी जाएगी बच्चों को। तो ये कुछ चीज़ें थी जो हम चाह रहे थे कि आप सबके इल्म में आ जाएं। बाकी इसके हवाले से आप लोग के जहन में कोई सवाल हो तो कारी साहब बैठे हैं, मैं भी बैठा हूँ। अच्छा, एक चीज़ रह गई, एडमिशंस। एडमिशंस हमारे ऑनलाइन हो रहे हैं, आप ऑनलाइन फॉर्म भर दीजिए। उसके बाद 15 अप्रैल से इंटरव्यू स्टार्ट होंगे, आप लोग का इंटरव्यू ले जाएगा। फिर एक प्रॉपर बोर्ड है जिसमें मैं भी हूँ, कारी साहब भी हैं, वो एप्लीकेशंस को रिव्यू करेंगे, और उस रिव्यू करने के बाद फिर बच्चे को सिलेक्ट किया जाएगा। तो ऐसा नहीं है बस आपने फॉर्म भर दिया तो 100% एडमिशन कन्फर्म हो गया, वो प्रॉपर इंटरव्यू के बाद बोर्ड में जाएगा। जो बोर्ड फैसला करेगा उसके हिसाब से जो भी पार्टिसिपेंट है उसको एडमिशन दिया जाएगा। और ख्याल है कोई चीज़ अगर रह गई हो तो आप लोग की तरफ से कोई सवाल। ख़वातीन की तरफ माइक है जी। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हिफ्स के साथ क्या जो है कुछ सब्जेक्ट्स वगैरह भी रखे जाएंगे? किसके साथ? हिफ्स प्रोग्राम के साथ, जैसे मैथ्स या इंग्लिश वगैरह, स्कूल की तालीम भी रखी जाएगी या टोटल मतलब दीनी तालीम ही होगी यहाँ पे? देखें, ये हिफ्स और नाजरा प्रोग्राम है, ठीक है? सबसे पहले तो ये जहन में रखिए, ये स्कूल विद हिफ्स नहीं है, ठीक है? ना हिफ्स विद स्कूल है, ये बात जहन में रखिए। ये कम्प्लीटली हिफ्स प्रोग्राम है, ठीक? हम आपसे कमिटमेंट करते हैं और कोशिश भी ये करते हैं कि अगर आप और आपका बच्चा भी हमारे साथ कोऑपरेट करे तो 2 से 3 साल में बहुत आराम से इंशाल्लाह वो हिफ्स मुकम्मल कर लेगा। ये हमारी प्रायोरिटी है। कोई भी चीज़ इस चीज़ के बीच में बैरियर बनेगी, हम ज़रा उसको अकोमोडेट नहीं करेंगे। हाँ, कुछ बच्चे हैं माशाल्लाह बहुत तेज़ होते हैं, साथ साथ दुनियावी सब्जेक्ट्स भी कर सकते हैं, तो हम हो सकता है इन बिटवीन तालीम पढ़ाई के दौरान हम एक आधा घंटा दिन में कोई ट्यूशन सब्जेक्ट लगा दें मैथ्स का या इंग्लिश का, हफ्ते में 3 दिन इंग्लिश की क्लास, मैथ्स की क्लास, हो सकता है हम कर लें। लेकिन ये कोई हमारी तरफ से ना कमिटमेंट नहीं है इस तरह की कोई, हमारी कमिटमेंट हिफ्स की है और हम समझते भी यही हैं और चाहते भी यही हैं कि हिफ्स जब तक फुल टाइम नहीं किया जाएगा हिफ्स नहीं होगा। फिर आप 10 साल के बच्चे को बैठाए रखें, वो ना इधर का रहेगा ना इधर का रहेगा। तो एक चीज़ पे फोकस करके बच्चे को लेके जाइए, इंशाल्लाह आपका बच्चा हमारे पास 5 बजे तक है, सुबह 8 बजे से 5 बजे तक। कितने घंटे हो गए? 5 और 4 9 घंटे हो गए, ठीक है? इसमें उसका खाना भी है, 2 नमाजें भी हैं, थोड़ी बहुत फिजिकल एक्टिविटी भी है। 24 घंटे में से 9 घंटे निकालने कितने बचते हैं? हाँ जी, थोड़ी मैथमेटिक्स तो पढ़ी होगी ना आप लोगों ने, बच्चों को पढ़वाना चाह रहे हैं। हाँ जी, 15 बच गए ना, 15 में से बच्चा 10 घंटे भी सोया, कितने बचे? 5 बचे। भाई 5 घंटे हैं आपके पास उसको मैथ्स और इंग्लिश पढ़ाने के लिए, उसमें पढ़ाइए, उसमें क्यों नहीं करा रहे? ठीक है, हाँ ये बच्चा यहाँ से जाएगा, थोड़ा सा रिवीजन भी होगा उसके लिए, आधा घंटा 1 घंटा बहुत है, लेकिन वो टाइम है कि आप उसमें छोटा मोटा करा सकते हैं। अच्छा, ये भी किस लिए? ताकि बच्चा
बिल्कुल कॉर्नर आउट ना हो जाए, यानी बिल्कुल दुनियावी तालीम से बाहर ना हो जाए, सिर्फ वो चलता रहे, यानी 3 साल में वो कम से कम 1 साल तो पढ़ ले, फिर उसके बाद जब 1 साल आप उसको स्पीड से पढ़ाएंगे तो वो दो के तीन साल का भी सब्जेक्ट पढ़ लेगा। इतनी ज़्यादा पढ़ाई की प्रैक्टिस होगी, सीखने की याद करने की प्रैक्टिस होगी, हाफजा अच्छा हुआ होगा, चीज़ों को पिक भी कर लेंगे। और अगेन मैं ये कहता हूँ कि इंसान जब सीखता है ना, बच्चा या हो या जो भी इंसान हो, अपनी लगन से सीखता है। उसकी लगन नहीं होगी हिफ्स तो क्या दुनियावी तालीम में वो नहीं सीखेगा, उसकी लगन होगी तो वो 6 महीने में 3 साल का सब्जेक्ट सीख सकता है। लगन होनी चाहिए, ज़बरदस्ती होगी बच्चा नहीं सीखना चाहेगा वो नहीं सीखेगा। ये क्लासेस अल्लाह ने नहीं बनाई, क्लास 1 2 3 4 5 ये इंसानों ने बनाई है, ये इंसानों के मयार हैं। 5 साल का बच्चा 1 में जाएगा, 6 का 2 में जाएगा, 7 का 8 में जाएगा, ओ ये तो 9 का हो गया, ये तो 2 साल पीछे रह गया, ये किसने कहा है आपको? क्यों नहीं पढ़ सकता वो? कितने लोग कारोबार करते हैं, कौन सी क्लास की तालीम जाती है कारोबार में? हम तो यूनिवर्सिटी में जाके हमने पढ़ा है, उससे पहले तो हम पता नहीं कहाँ थे, सीखा ही यूनिवर्सिटी में, उससे पहले तो याद भी नहीं कि पढ़ा था, पता नहीं क्या था क्या नहीं था। तो इंसान की जब लगन होती है, जब सोच आती है, तब इंसान सीखता है। यही मैं कह रहा हूँ, यही एक दुनिया का एक सिस्टम जो चल पड़ा है स्कूलिंग के खिलाफ, वो इसी वजह से पड़ा है। भाई ये मैन मेड लॉज है, नेचुरली बच्चा इस तरह नहीं बना होता, वो लर्न कर रहा होता है। आप उसको बिठाएं, उसको प्रैक्टिकल लाइफ में डालें, वो आप मुझसे ज़्यादा जल्दी आगे बढ़ेगा, आपसे मुझसे ज़्यादा जल्दी सीखेगा। स्कूल में डालेंगे कि बेटा ये 4 की लाइन खींचिए, एफ बनाइए, नुक्ते से नुक्ता जोड़िए, आप जिंदगी भर नुक्ते से नुक्ता जोड़ रहे होते हैं सुबह से शाम तक, नहीं सीख लेगा वो। मकसद क्या है? पढ़ना लिखना, अच्छा इंसान बनना, उस पर फोकस होना चाहिए। ये चीज़ें वक्त के साथ साथ आ जाती है। हाँ मैं ये कहता हूँ कि हमारी कोशिश होगी, इंशाल्लाह हम कुछ ना कुछ करेंगे, कमिटमेंट किसी किस्म की नहीं। शेख साहब आप बाहर जाएंगे? शेख साहब जी, हाँ अच्छा, नाजरा टाइमिंग के हवाले से बात कर रहे हैं। नाजरे की जो टाइमिंग है वो 3 to 5 है, 3 से 5 बजे तक, 3 से 5 कोई फिक्स टाइम नहीं है कि बच्चे ने 3 से 5 ही आना है, ये हमारे टाइमिंग है 3 to 5। अब आप इसमें 3 to 4 भेजें, 4 to 5 भेजें, 3:30 to 5:30 भेजें, जो आप पौने घंटे के लिए भेजें, ये आपके ऊपर है, ये हमारे अवेलेबल टाइमिंग है। इसमें कारी हजरात या कारिया जो हैं वो मौजूद होंगी, वो इंशाल्लाह आपके बच्चे को टाइम दे सकती हैं, उसमें आ सकते हैं। और नाजरे में कोई कैद नहीं है उम्र की? जी, उम्र की कैद हिफ्ज में है, 5 साल से लेके 15 साल तक। नाजरे में कोई कैद नहीं है, आप सब भी आ सकते हैं नाजरे में, आप भी आके पढ़ान पढ़ सकते हैं, कोई ऐसी बात नहीं। जी अस्सलाम, मेरा सवाल ये था कि बच्चे जो है वो सबक जो है हिफ्ज वाले वो यहीं से याद कर आएंगे या उसके लिए हमें घर में करवाना होगा? दोबारा बोलिएगा। हिफ्ज का सबक जो है बच्चे वो यहीं से याद कर आएंगे या उसके लिए हमें घर में करवाना होगा? अच्छा, हमारे यहाँ रेस्ट टाइम होगा तो उसमें अगर वो यहाँ याद कर सकते हैं तो कर ले, नहीं तो घर से करके आना होगा। कारी साहब घर में कितना टाइम देना होगा अगर कर याद करने में? 1 घंटा मैक्सिमम लगेगा, इंशाल्लाह याद हो जाएगा। और कि आपके यहाँ फेलूले का टाइम होगा तो उसमें एक बहन का सवाल है कि उस टाइम पे जो है कोई उस्ताद वहाँ पे मौजूद होंगे या नहीं होंगे? जी जी, उस्ताद मौजूद होंगे, सिक्योरिटी कैमराज, सीसीटीवी कैमराज सब लगे हुए होंगे, बच्चों को कभी भी अनमॉनिटर्ड नहीं छोड़ा जाएगा, ठीक है, इस बात की गारंटी मैं आपको दे रहा हूँ। आप भी इस वक्त जहाँ पे बैठी हैं वहाँ भी सिक्योरिटी कैमरा है, यहाँ भी है और यहाँ भी है, ये सब 20-25 दिन की रिकॉर्डिंग्स हमारे पास ऊपर ऑफिस में मौजूद हैं, और उसके ऊपर जाहिर है कारी हजरात भी वहीं बच्चों के साथ कैलूला कर रहे होंगे, ठीक है, वो कहीं अलग नहीं होंगे। खाने के टाइम पर भी बच्चों के साथ होंगे, कैलूले के टाइम पर भी बच्चों के साथ होंगे,
खेलने के दौरान भी इंशाल्लाह वो बच्चों के साथ होंगे, सही है जी। तो कभी भी बच्चों को अनमॉनिटर्ड नहीं छोड़ा जाएगा जी। एक मिनट, पीछे सवाल आ रहा है जी। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा सवाल है कि कुछ मदरसों में हिफ्स के लिए कुछ बच्चे अगर नहीं पढ़ रहे होते तो उन पे सख्ती बहुत ज़्यादा की जाती है, यानी मारपीट वगैरह, तो आपका इसके बारे में क्या हिकमत है अमली, किस तरह से ऐसे बच्चों की तरबियत? बहुत अच्छा और अहम सवाल है, जो मैं समझता हूँ मेरी प्रेजेंटेशन में रह गया था, वो ये कि बच्चों पे सख्ती कितनी होगी। ठीक, बच्चों पे सख्ती करना ये उस्ताद के इख्तियार में है कितनी सख्ती करें, लेकिन मारना इख्तियार में नहीं है। लेकिन कोई बच्चे को ये इख्तियार नहीं है कि वो उस्ताद से बदतमीजी करे। ठीक है, जिस दिन हमें महसूस होगा कि बच्चा बदतमीजी कर रहा है, हमारे लिए उस्ताद ज़्यादा अहमियत का हमल है, बच्चा नहीं। ये बात समझ लीजिए, ये आप भी और आपके बच्चे भी समझ लें। ठीक है, उस्ताद उस्ताद होता है चाहे जैसा भी हो, और ये तो कुरान का उस्ताद है। ठीक है, उस्ताद को मारने की इजाज़त नहीं है, बच्चे को बदतमीजी की इजाज़त नहीं है। एक वार्निंग, दो वार्निंग, तीसरी वार्निंग पे हम फिर माजरत कर लेंगे माँ बाप से या बच्चे से, माहौल नहीं ख़राब होगा। ठीक है, उनको मारने की इजाज़त नहीं होगी, क्योंकि सीधी सी बात है हम भी इस चीज़ के फेवर में हैं और ये सोचते हैं कि जी ज़बरदस्ती मार पीट के आप किसी को कुछ नहीं सिखा सकते, दूर ही करेंगे आप, सही है। लेकिन बा अदब बा नसीब, बे अदब बे नसीब, ये कायदा भी अपनी जगह है जो आजकल बहुत दूर दूर तक ख़त्म हो गया है, ये इंशाल्लाह कायम कायम रहेगा। जी जी हाँ जी बिल्कुल। जी तशद्दुद बोलिए, सख्ती नहीं बोलिए। अल्हम्दुलिल्लाह जी जी इंशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बच्चे बैठे हैं इसलिए मैंने ये बात पूरी कही है, आधी बात नहीं की। ठीक है, मुझे पता है जी, बिल्कुल। असल में बात यही है कि उस्ताद ने आपको दो लफ्ज भी सिखा दिए, वो आपका उस्ताद बन गया। ठीक है, और उसका अदब एहतराम आप पे लाजिम है। कभी अगर वो ज्यादती भी कर रहा है, मारने की बात नहीं कर रहा, लेकिन किसी भी किस्म की, तो वो उस्ताद है, माँ बाप के दर्जे पे है वो, कभी कभार माँ बाप से भी ऊंचे दर्जे पे है, इल्म सिखा रहा है वो, आपकी आखरत संवार रहा है, दुनिया नहीं दे रहा वो आपको, आपको आपकी आखरत दे रहा है। वो उस वक्त आपके माँ बाप से भी बड़े ऊंचे दर्जे पे है, तो उसकी रिस्पेक्ट उस टाइम पे वही होगी जो माँ बाप की होगी, या शायद उससे भी ज्यादा होगी। ये बच्चों को भी मैं बता रहा हूँ, उस्ताद को मारने का इख्तियार नहीं है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जी बच्चों को फिर हर चीज का इख्तियार हो गया, वो बदतमीजी करें या जिस तरह की मामलात करें, उस्ताद से ऊंची आवाज में भी बात नहीं की जाएगी। उस्ताद जो कहे बस वो करना है, उस टाइम पे उसका वो उस्ताद है, मैं भी नहीं हूँ, कारी साहब भी नहीं है, ये बात बता दूं मैं आपको, उस्ताद फैसला कर सकता है। ठीक है, हर मामला मेरे पास और कारी साहब के पास नहीं आएगा, वो उस्ताद ने उसको चलाना है, और उस्ताद ही हर बच्चे की तरबियत करता है। हाँ, ये इंशाल्लाह हमारे ऊपर है, हम बेहतरीन से बेहतरीन अपने हिसाब से अच्छा बाअमल तरबियत याफ्ता उस्ताद रखें। ठीक है, जो पढ़ाई में भी काबिल हो, पढ़ाने में भी काबिल हो। ठीक है जी जी 10-12 पारे हिफ्ज कर चुके हैं, वो भी ज्वाइन कर सकते हैं शेख, इंटरव्यू होगा, इंटरव्यू कर लें, फॉर्म भर दीजिए, और फॉर्म पे हमारे यहाँ है कि जी पहले से कहीं पढ़ा है, बिल्कुल है, फॉर्म पे है कि जी पहले कहीं पढ़ा है या नहीं, उसमें मौजूद है, उसको फिल कर दीजिए और इंशाल्लाह इंटरव्यू दीजिए, उसमें इंशाल्लाह असेस किया जाएगा फिर एडमिशन। जी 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 वो रिस्पांस आएगा, असल में वो पहला रिस्पांस ये ओरिएंटेशन सेशन थी, तो मतलब कि ओरिएंटेशन सेशन में आ जाए, अब इंशाल्लाह आपको कॉल आ जाएगी कि वैसे भी आप मिल लें कारी साहब से, टाइम ले लें इंशाल्लाह, अब प्रॉपर टाइम तय कर लीजिए, मीटिंग्स हो जाएंगी, फिर इंशाल्लाह
प्रोसेस शुरू हो जाएगा। ये डिपेंड करेगा, पहले तो पेरेंट्स से ही होगा इंटरव्यू, ठीक है, फिर देखेंगे हम बच्चे से किस तरह करना है, माँ बाप से किस तरह करना है। तो आप फॉर्म इंशाल्लाह भरिए, फिर इंशाल्लाह उसको किया जाएगा। जी देखें, कुरान हिफ्ज करना जो है ना, ये एक मुस्तहब अमल है, ये वाजिब नहीं है, ये बात याद रखिए, ठीक है। लेकिन दीन पे अमल करना, कुरान पे अमल करना वाजिब है, सही है। ये कुरान 1 साल में हो, 2 साल में हो, 3 साल में हो, ठीक है, हमारा मकसद है कुरान उसको याद हो जाए, हिफ्ज हो जाए, लेकिन कुरान की मोहब्बत बरकरार रहे, कुरान से ताल्लुक बरकरार रहे। जल्दी जल्दी कराने में, तेजी से कराने में वो कुरान से ही भाग जाए, नो, हम शायद कहें जी आप नहीं कराएं इसको, ठीक है। लेकिन एक नॉर्मल, एक अंदाज़ा और एक्सपीरियंस भी है, सब चीज़ें हैं कि एक बच्चा नॉर्मल जहनीत का 2 से 3 साल में इंशाल्लाह अच्छा हाफिज बन जाता है। कारी साहब मैं अगर कुछ गलत करूँ तो आप इसमें तसदीक कर सकते हैं, 2 से 3 साल में इंशाल्लाह। नहीं, कोई फिक्स टाइम फ्रेम नहीं है, ना मैं आपको डेडलाइन दूंगा कि जी मैं आपको 2 साल में बच्चा तैयार करके दे दूंगा, जी 1 साल में, 12 महीने में हाफिज तैयार, नहीं, एक अल्लाह करे 6 महीने में हो जाए, ठीक है, आपके हमारे लिए बेहतर है, वो 6 महीने बाद कुरान पढ़ना शुरू कर दे, हमें तब से ही सवाब मिलना शुरू हो जाएगा। लेकिन कोई बहुत टाइम फ्रेम नहीं है, कोशिश ये है 2 से 3 साल में कम से कम अरसे में अच्छे से अच्छे तरीके से करा दिया जाए, ठीक है। वरना तो हाफिज बहुत बनते हैं, बनाए जाते हैं हाफिज, लेकिन वो हिफ्ज किसी काम का नहीं होता फिर, ठीक है। तो आप अगर टाइम स्पेसिफिक हिफ्ज कराना चाह रहे हैं तो फिर शायद इदारे और हैं कि जो कहें जी वो 1 साल में हिफ्ज हो जाए, नहीं, 2 से 3 साल एक एवरेज अरसा है, प्लस माइनस। जी ये भी एक बहुत अच्छा सवाल है, ट्रांसपोर्टेशन, ट्रांसपोर्टेशन हमारी इन हाउस ट्रांसपोर्टेशन कोई नहीं है, हाँ हमारे कुछ वैन ड्राइवर्स हैं, हमारे अपने नहीं है, आउटसोर्स किए हुए हैं, उनसे हमारी बातचीत होती है। तो जैसे जैसे हमारे पास एडमिशन्स आएंगे और दीगर इस तरह की चीज़ें आएंगी, उनका न उनको हम उनका नंबर देते रहेंगे और फिर उनसे डायरेक्ट रब्ता कर लें और वो उन्हीं से ही अपनी फीस तय कर लें। जी इनका एक और ये उसी से जी ताल, हाँ मैं आपको बता रहा हूँ, इनका सवाल है कि जी वैन में क्या सिक्योरिटी होगी, ठीक है। लेकिन वैन में हमारी पूरी कोशिश होगी कि हम बेहतरीन से बेहतरीन ड्राइवर, गाड़ी, सिस्टम आपको प्रोवाइड करें, मतलब उनको अपने साथ जोड़ के रखें। लेकिन जिस दिन आप कहेंगे मेरा बच्चा वैन सर्विस में आ रहा है, मैं सबसे पहले आपसे अंडरटेकिंग साइन कराऊंगा कि जी खुदा ना खास्ता बुरूज के गेट के बाहर आपके बच्चे को कुछ भी होता है, हम उसकी जिम्मेदारी नहीं लेंगे, ये ड्राइवर है, ये वैन सर्विस है, आप इसको देखिए, आपको समझ आता है कीजिए, नहीं तो कोई मसला नहीं। इसके साथ साथ मैं ये आपको बता दूँ, हमारे यहाँ वही वैन ड्राइवर हैं, वही उसी तरह के सिस्टम्स हैं, शाम के टाइम लड़कियों को, नौजवान लड़कियों को आलिम आलमा कोर्स में लाया जाता है, दूर दूर से कोरंगी, नाजमाबाद, लियाकताबाद, भादराबाद, तारिक रोड, सब जगह से लड़कियों को बिठाते हैं, रात के 9-10 बजे वापस भी छोड़ के आते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आज तक कोई कंप्लेन नहीं है, लेकिन सबसे अंडरटेकिंग साइन है हम किसी चीज़ के जवाब देनी है। हाँ कल को जब हम अपना शुरू करेंगे फिर इंशाल्लाह पूरी जिम्मेदारी लेंगे, फिर सिक्योरिटी भी प्रॉपर देंगे, हर चीज़ देंगे। जी जी बस असल बात है, बस जी देखिए ये तो अभी कुछ भी नहीं पता, कितनी रजिस्ट्रेशन आई हुई हैं, कितने मामलात आए हुए हैं, ये डिपार्टमेंट को पता है। डिपार्टमेंट एक एक करके इंटरव्यूज लेगा, रमज़ान तक हमारे इंटरव्यूज चलेंगे, रमज़ान के बाद तक भी इंटरव्यूज चल रहे होंगे, जब क्लासेस स्टार्ट हो रही होंगी उस वक्त देखा जाएगा किस इलाके से कौन बच्चा है, क्या है, और फिर वैन को उस हिसाब से चलाया जाएगा। अच्छा पहले साल वैन कम चलेगी,
दूसरे साल और ज्यादा चलेगी, तीसरे साल उससे और ज्यादा चलेगी। अरे बच्चे बढ़ते जाएंगे, एरिया वाइज भी लोग बढ़ते जाएंगे, पहले उसी वैन में 10 लड़के आ रहे होंगे तो अगले साल 20 आ जाएंगे, 15 आ जाएंगे, उसी एरिया से ज्यादा आ जाएंगे। तो ये है कि इस तरह फिर हम इसको मैनेज करेंगे। अभी फिलवक्त मैं कुछ भी नहीं कह सकता, ठीक है। मॉडल कॉलोनी ज़ाहिर है एक मुख्तलिफ एरिया है, हो सकता है 4-5 बच्चे ही मॉडल कॉलोनी से आ रहे हो, वैन वहीं से ही चल जाए, सही है। हो सकता है शाह फैसल से भी आ रहे हो तो वहाँ से रूट बन जाए, हो सकता है दो करंगी के आ रहे हो, दो मॉडल कॉलोनी के आ रहे हो, दो सदर के आ रहे हो, वो तो फिर एक बड़ी अजीब सिचुएशन बन जाती है। तो ये हाईली डिपेंडेबल है कि जी कब शुरू होता है। जी हिप्स का फॉर्मेट क्या है? ये शेख साहब ज्यादा बेहतर बता सकेंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। हिफ्स का तरीका हमारा नॉर्मल चलेगा, शुरू में सबक, फिर सबकी, फिर मंजिल। उमूमी तौर पर ये चलता है तरीका, लेकिन खुदा ना खास्ता बच्चे में किसी चीज़ की कमी आ जाए, जैसे मिसाल के तौर पे मंजिल में वो थोड़ा सा कमज़ोरी दिखा रहे हैं, तो फिर हम ऊपर नीचे करेंगे, कुछ चीज़ें पहले कुछ बाद में। नॉर्मल सबक शुरू में होगा, लेकिन एक बच्चे के अंदर अब मंजिल में कमी आ गई, बच्चा मंजिल पर तवज्जो नहीं दे रहे, तो उसी बच्चे को देख के फिर हम मंजिल शुरू में सुनेंगे, सबक बाद में। मंजिल जो बच्चे ने पीछे सिपारे पड़े होते हैं 10-15 उसके तरफ है। और कोई सवाल? ठीक है जी, बारकल्लाहु फीकुम। कोई भी इंशाल्लाह आप लोग को सवाल हो, कोई भी चीज हो, जो पोस्टर पे नंबर दिया गया है वो कारी शोएब साहब का, बल्कि वो हमारे हिप्स प्रोग्राम का नंबर है, आज कारी साहब के पास है, कल किसी और जरा उससे मतलब अगर जो जिम्मेदार होगा उसका उसके पास जाएगा। तो आप कभी भी जरा वर्किंग आवर्स में उस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, कारी साहब से टाइम लेके मीटिंग कर सकते हैं, इंशाल्लाह जो भी आपकी क्वेरीज इश्यूज हैं कारी साहब इंशाल्लाह उसको हल कर दें। ठीक है जी, सुभान जी। आखिरी सवाल, जी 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 देखें अल्हम्दुलिल्लाह रोल मॉडल भी हमारा अपना इदारा है, ठीक है। दूसरी बात, हमारे ही जानने वाले हैं, हमारे ही दोस्त हैं, हमारे ही भाई हैं, और ये मैं आपको बता दूं, हमने बहुत ज़्यादा साथ मीटिंग्स की हैं इस प्रोजेक्ट को चलाने के हवाले से, ठीक है। जो पॉलिसीज वहाँ पे हैं प्लस माइनस 90% पॉलिसीज यहीं चलेंगी, वो जो यहाँ चल रही हैं वो वहाँ चलेंगी, कोई बहुत मेजर डिफरेंस नहीं है। आप समझिए, आप रोल मॉडल में अपने बच्चे को पढ़ा रहे हैं, वो इंशाल्लाह हमारा अपना इदारा है, आप वहाँ भेजना चाहें वहाँ भेजें, कोई ऐसी बात नहीं है। जी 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 अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह जी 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 अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का फजल है। बाकी इंशाल्लाह वही चीज़, इंशाल्लाह वही माहौल, इंशाल्लाह हमारी कोशिश है वो देने की। ठीक है जी, बारकल्लाहु फीकुम, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।